दोस्तों ये है प्लेटिना BS6 इलेक्ट्रिक कार्बोरेटर में, और मैं आपको इसका इंजन साउंड सुनाता हूँ अभी। तो दोस्तों इसका जो ये साउंड है ये ऑयल ना होने की वजह से चेंज हो गया, और इसमें इंजन में आवाज़ है पिस्टन के अंदर। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अब इसका हम इंजन खोलेंगे और हम आपको दिखाते हैं पिस्टन कहाँ से सीज हो जाता है और कहाँ से गाड़ी के इंजन में आवाज़ आती है। तो दोस्तों हमने इसका हेड कवर खोल दिया है और अब बाकी की चीज़ें खोल के आपको दिखाते हैं इसके अंदर साउंड किस चीज़ का था। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसकी पिस्टन की कंडीशन, इसकी वजह से गाड़ी के अंदर साउंड था। आप देख सकते हैं एक साइड से बचा हुआ है और एक साइड से बिल्कुल साफ़ है। तो अब तो ये पिस्टन डलेगा। और दूसरा दोस्तों देखो हेड की हालत, बिल्कुल वाल बिल्कुल डैमेज हो चुके हैं बिल्कुल। ये इनलेट वाल भी बिल्कुल घस चुका है और आप अंदर देख सकते हैं कितना कचरा ऑयल का। और दोस्तों मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि जब भी आप गाड़ी का हेड खोलते हैं तो इसके अंदर आपको रोकर मिलेंगे, तो उन रोकरों के अंदर जो छर्रे होते हैं उनको बहुत सेफली पिन डाल के वापस एक कपड़े में पैक कर दें ताकि ये छर्रे निकले ना। और दूसरा दोस्तों इसको पेट्रोल से ना वॉश करें। अगर आप इसको पेट्रोल से वॉश करेंगे तो ये सारे छर्रे जो हैं वो निकल जाएंगे और आपकी परेशानी बढ़ जाएगी। तो इस बाइक के अंदर यही प्रॉब्लम थी, BS6 प्लेटिना इलेक्ट्रिक कार्बोरेटर। और अब हम इसका लेंथ पे इसका बोरिंग वगैरह करवा कर इसके अंदर नया पिस्टन वगैरह और वाल वगैरह डाल के इसको तैयार करते हैं। आपकी गाड़ी के अंदर भी अगर ऑयल की दिक्कत है या ऑयल उठा रही है तो आप तुरंत काम करा ले। इससे आपका क्या है कि खर्चा बचेगा, वरना आपको पूरी गाड़ी का काम करवाना पड़ेगा और इससे आपका ज़्यादा खर्चा लगेगा। दोस्तों हमने इसका हाफ इंजन कर दिया है प्लेटिना BS6 इलेक्ट्रिक कार्बोरेटर, और हम आपको इसको स्टार्ट करके दिखाते हैं। और अब आप इसका साउंड सुन सकते हैं दोस्तों। जैसी कंपनी से आई थी सेम वैसा साउंड बना दिया हमने। तो दोस्तों अच्छा ऑयल डलवाएं, टाइम पे सर्विस करवाएं। अगर टाइम पे सर्विस नहीं करवाएंगे तो आपकी गाड़ी में ऐसे ही नुकसान होगा, इंजन खुलेगा। तो टाइम टू टाइम सर्विस ज़रूर कराएं दोस्तों। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।